अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम वलीद है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वलीद ऑटोज़। आज हम YB125Z के साथ SC प्रोजेक्ट सिस्टम वाला जो सलेंसर है वो फिट करेंगे एग्जॉस्ट। तो दोस्त मेरे लेके आए हैं सलेंसर, वो कहते हैं कि Z के साथ हम सलेंसर लगाना चाहते हैं, तो उनको हम फिट करके दे रहे हैं। सलेंसर इसके कप होता है, उसको वेल्डिंग करवाना पड़ता है, वो बेंड भी नया लेना पड़ता है, क्योंकि अगर आप वो सलेंसर वाला बेंड कटवाएंगे तो उसका खर्चा भी ज़्यादा होगा और वो ख़राब भी हो जाएगा। तो अभी हम ये आपको साउंड चेक करा रहे हैं, इसके बाद इंशाल्लाह SC प्रोजेक्ट वाला सलेंसर इसके पीछे फिट करेंगे। कप को वेल्डिंग करवाना ज़रूरी होता है, वरना आवाज़ जो है वो फटती है। दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें और यूट्यूब चैनल वलीद ऑटो को ज़रूर सब्सक्राइब करें मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए। दोस्तों ये उनको बहुत ज़्यादा शौक़ है इस साउंड का। YBZ के साथ हम सलेंसर लगा रहे हैं। ये जिस दोस्त का सलेंसर है वो मेरा दोस्त है, तो उसने ये देखें अभी फिटिंग नहीं हुई, लेकिन चेक कर रहे हैं। इंशाल्लाह राइड भी चेक करवाएंगे, इसको चला के साउंड भी आपको चेक करवाएंगे जी। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कंप्लीट देखें और वीडियो साउंड चेक करें।